इस देश में कोई पानी की कमी नहीं है। मैं वाटर रिसोर्स मंत्री था। आपको लगता नहीं कि नड्डा जी ने जो बात कही है, अब संघ को अपना काम करना चाहिए और बीजेपी को अपना काम करना चाहिए? मुझे इतना ही लगता है कि ऑलरेडी आपने ही बहुत चर्चा करवाई है, मुझे कुछ बोलने की जरूरत नहीं है। डायनास्टी, फैमिली पॉलिटिक्स, दिस इज बीजेपी ने इसको आगे कर दिया, कोई और पार्टी ने नहीं किया। 14 रोज कोई हर मैच में सेंचुरी नहीं मारता। मुंबई में शूटिंग हुआ था तो वो अक्षय कुमार ट्रैफिक पुलिस के ड्रेस में रहता है, तो एक आदमी रॉन्ग साइड अपनी गाड़ी डालता है तो गाड़ी सीटी बजा के रोकता है, नमस्कार आप तो तिलक साहब के नाती लगते, बहुत बहुत नमस्कार। ऐश्वर्या राय थी और कोई बड़ा पिक्चर बहुत अच्छा था, शायद रणधीर कपूर का था, क्या किसी का था, आर के फिल्म्स का था शायद। गुड आफ्टरनून एवरीवन, वी हैव टुडे हु डजंट नीड एनी इंट्रोडक्शन, ए मैन ऑफ विजन एंड मैन ऑफ कन्विक्शन। वी हैव सीन हिम bravely fielding the questions in parliament. No one is disappointed or upset. I have seen recent days, every opposition members have, MPs have issues with the way the ministers are replying to the question. Only when Mr. Gadkari's days, everyone is so contented and happy. So, welcome to Indian Express for yet another idea exchange. I know this is mostly about your ministry and all, so, but since I cover BJP, I want to ask you, sir, what is your take on this election? We have seen, I know that the government and the country has moved on, but we would like to know, what is your take on the Lok Sabha election 2024? Actually, the 10 years of our government under the leadership of Prime Minister Modi ji, I feel that these are the golden years in the history of the country. As far as the development is concerned, the way in which the economy is developing, giving priority for industrial investment, and for industry we need good infrastructure. Particularly our government has given special priority for that. That is water, power, transport and communication. Without that, we don't have industry, trade and business. And without industry, trade and business, we cannot have employment potential. And without employment potential, we cannot eradicate the poverty. So the most important thing is to increase our export, reduce your import. For example, I'm giving a successful example. In semiconductor, everywhere the semiconductor, from washing machine to television to automobile, everywhere. Now there was a shortage. And today in the semiconductor, in 2 years, we will be number one manufacturer in the world. In the mobile phone, once upon a time, we have got a lot of imports. But today, we are exporter of the mobile phones. In the same way, I feel that in automobile industry, it is related with my ministry, and when I was taken charge as the minister in 2014, the size of the industry was 7 crore. Today, the size of the industry is 22 lakh crore. And at that time, our number was 7. And now today, our number is 3rd. Just 4 months before, we surpassed Japan. And now our number is 3rd. And today I was in the CM conference. I am confident that in 2030, we will be number 2 in the world. Now the first number is USA, second is China, and third is India. Size of the industry, automobile industry in USA is 78 lakh crore. In China it is 44 lakh crore. And India is 22 lakh crore. Now we are expecting 2030, our electric vehicle industry will be size of 20 lakh crores. So this is the example. Even in automobile, particularly the alternative fuel and biofuel also, we have import of 22 lakh crores to the fossil fuel. And I am confident by adopting the policy of alternative fuel and biofuel, ethanol, methanol, biodiesel, bio LNG, bio CNG, electric and hydrogen,
I am confident that we will be in position to reduce our imports. And today, because of saving in this sector particularly, it is going to create more jobs. I am giving a small example. You just, because in our economy, the major contribution is coming from service sector, 52 GDP growth, 52-54%. 20-24% from manufacturing sector, and 12% is only from agriculture. And population belongs to agriculture is only, is 65%, 70-70%. So this is the most important problem in India, and how we want to make India Atmanirbhar Bharat. So now I'm giving you the example. In Bihar, it is supposed to be socially, economically, educationally, people are talking that Bihar is backward. Now in Bihar, we have 10 ethanol factories and 25 in the process. And the main crop in Bihar is corn. Last year, the corn price was 1200 rupees per quintal. It is less than MSP. The commercial price was the less than MSP. And MSP is the response of government to give that much price to the farmer. And today, because of ethanol, we are purchasing ethanol with 73 rupees per liter. The cost of the corn is in Bihar is now 2800 rupees per quintal. And 1 acre in 110 days, farmers are getting 30 quintal of corn. So by this, it is going to multiply the income of the farmer because of the alternative fuel. Same with the sugarcane juice, molasses, even food grain we are using. And the most important thing is, these are policy because of approach of our government. In Panipat, we have got a big industry from Indian Oil. There, Parali is a big problem because burning of Parali is a pollution problem in Delhi. And now in Panipat, Indian Oil is making 1 lakh liter of bioethanol per day, 150 ton of biobitumen per day, and 88,000 ton per year sustainable aviation fuel, bio-aviation fuel, Hawaiian. So the way in which the government has taken the different type of policies by which strengthen the lower and middle income group people, that is to be the most important economic policy of our government. And by creating a good infrastructure, we are going to create good trade, business, industry, and by which agriculture, rural, tribal sector, we are going to create more jobs. And that is the reason that 25 crores of the people who are actually under the poverty line, now they have just crossed it. And now it is to be the life in the particularly the area where people socially, economic, socially backward, the things are moved towards good progress. Then what happened, sir? What happened that BJP had to face a setback in the election? From, you know, we have heard this 400 plus, 1300 plus for BJP, but it ended up like the party, falling short of majority. What has happened then? Actually, in this election, there is one important philosophy, which is very important in politics. Either convince the people or confuse the people. And our opposition party, particularly in our area, when that slogan was given by the party, that 400, 400 par, so there was a whispering campaign that we are going to change the constitution. We are against Baba Saheb Ambedkar, and we are going to change the constitution. That create fear in the mind of the particularly the backward people, and there our opposition party succeed to confuse the people. That is one of the reasons which we have faced the problem. Then one thing, the particularly in some of the issue, of the farmer issues, we taken a correct decision for the welfare of the farmer. But the way in which it is to be, the issue was misinterpreted in the section of the people that we are taking a decision against the farmers. Even politics, there are some issues. Ultimately, I feel that it is the victory for NDA. Again, we have the government.
100% I am confident that again we will get good majority in the coming election of the four states, and the future of the BJP is very good, and there is a people have very very positive confidence in their mind that the party who is capable, who can change the future of this country, is BJP, and that our track record is a proven track record. You can compare the 60 years of the Congress party and 15 years of the BJP. If you can make the comparison between the performance of the two parties, you will get the answer of this question. Yes, sir. But you know, sir, the BJP, it was unexpected, the verdict. But still, you know, we have not seen, you were party president and you were one of the senior most leaders of the BJP. But I would like to know, like, what, why we haven't seen any change, or there we didn't see any course correction measures from the party, or, you know, we haven't seen any changes in the organization yet. So why is the delay? It is already, our party is a democratic party, and party president many time discuss with all the issue with the concerning people. There is a distribution of work and division of power, and the party's thinking is a continuous process is going on, and every time there are a lot of meetings in party Karale, and the way in which party is working 100%, I am confident that the future of the party is very good. But sir, when we talk to you know, MPs across like the states, we can see some kind of disappointment or disillusionment in the party because they are not seeing any major changes in the party leadership or in the organization. So do you think that the party will have a working president? Unfortunately, I feel that this type of any type of problem is not there, and party workers are working for the party and ideology, and there is a good atmosphere. From the last many years, some of the elections we are getting good results, some of the elections we are getting something and results not with our expectations. It is to be process, or it's a continuous process in the democracy, and we should be part and parcel of all the system. Now your state, your home state, is heading for election soon. So we are seeing reports of Mahayutis collapsing, or there is differences in the party which is coming out. So how do you see that? What is the party doing? Because you are from that state. As far as my information and my discussion with all leaders, we are on the right path. We have good coordination. Probably the seat distribution, there will be no problem. Already there is a good understanding. We will resolve that issue. And I am confident that we will get good majority in Maharashtra. Yeah, I'll ask one more, then I will open the floor. So there was a bit of whispering in the party when you forwarded that letter from the Nagpur Life Insurance, you know, the union. You spoke about, it has become public. So why a cabinet minister is making such a letter public was the question. So of course the government, now the GST has, there is a GOM. So to take a decision on GST on health insurance. So what has happened, sir? Actually, I can't understand. There was a hesitation in Nagpur. The delegation come to me, and when they present me the issue, I immediately tell to my private secretary that prepare the letter for considering this issue to the finance minister, that please consider this is to be important issue. And a letter was drafted. I gave the dictation. And by natural process, after sending that letter to finance minister, my office given copy to the people who are making agitation now at that time. So they receive the letter and they give it to the media. And that was the reason. I don't have a habit to make this type of indiscipline. And actually the letter was confidential. And actually somewhere from my office,
when I give a letter, people are asking, give the copy. I am meeting 5,000 people in my public day to the people. It's a huge darbar. So it is a practice in my office. Anyone can come. And I, whatever the letter, I feel that it's a right issue. I write letter to small person also, small officer also. And that is the regular practice in my life, with my good intention. I understand the issue and I give letter to Nirmala ji. There was nothing politically in my mind. I never play such type of politics. Actually, it was innocently, without any understanding. My office issued the letter to the people who are hesitating. And when they received that, they give it to the press. That was the problem. Okay, sir. Anil? So you've spoken about road accidents, the fact that you're very concerned about it. You made this new appeal to companies to pitch in with CSR funds. So is there a problem of funding, or is there a problem with road design or engineering, you know, a lot of the accidents that happen? Actually, this is a four important things which are the problem in our country as far as road accidents are concerned. One is road engineering. There is a problem. The defective DPR is a big problem. Because we are always going for the tender. And after that, who is the lowest who received the tender? We allotting the work to him. And there were a lot of mistakes. I can accept that there is a lot of problem because of defective DPRs. Now we have changed the policy. Lowest will cannot get that DPR order, that order. Now we have taken a lot of policy issue regarding that. So first of all, road engineering, whatever the problem is there, now we are call it as a black spot. So we are spending 40,000 crores on already 8,000 black spots we have improved, but still it is very unfortunate that we have the list of at least 12,000 approximately black spots, and that is the responsibility of my department and our people. Now you just see, here is the road division is there. So I call a big meeting, and many of the engineers are IIT engineers. So maine unko kaha ki tumko technical samajhta nahi. ये हिंदुस्तान के जो जनता है ये बहुत उचक्य है और ये ओलंपिक प्लेयर से भी बड़े हैं, ये कहीं भी छलांग मार के कूद के जाते हैं, तो तुम ऐसा बनाओ बीच वाला कैच भाई ये बैरियर कि कितना भी बड़ा प्लेयर जैसा छलांग नहीं मार सके वैसे वो जा सके, तब प्रोटेक्शन होगा. द प्रॉब्लम ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग भी हमने सुधार दिया. द प्रॉब्लम इज एजुकेशन एंड इम्प्लीमेंटेशन एंड इन्फोर्समेंट, वो भी कानून भी बदल दिया. प्रॉब्लम इज ह्यूमन बिहेवियर. जब तक ह्यूमन बिहेवियर नहीं बदलेगा, रूल्स ऑफ द रोड का मैं पालन करूंगा, हेलमेट पहनकर मैं स्कूटर चलाऊंगा, मैं कभी रोड क्रॉस करते हुए रेड लाइट पर समय रुकूंगा, लेन डिसिप्लिन का पालन करूंगा. प्रॉब्लम इज दैट हमारे यहाँ लोग इसको सीरियसली लेते ही नहीं. अब देखो वो कूद के आ गए वहाँ से. तो ये एक बार मैं दो बच्चे लेकर एक कंधे पे माँ ऐसे बीच में कूद के जा रही थी, अब क्या बताया, वो ट्रक के नीचे चली गई. सो 5 लाख एक्सीडेंट्स, 1,68,000 मौत है, और 18 से 34 एज ग्रुप में करीब हमारे यहाँ 60,000 लोग मरते हैं, इंजीनियर्स डॉक्टर्स. और मैं आपको बताऊँ, फिर दूसरा भी है देखो, अरे मैं यही तुम्हारे ऑफिस के सामने देख रहा हूँ. जैसे एक वो हमारे यहाँ जाहिरत थी अक्षय कुमार की, मुंबई में शूटिंग हुआ था, तो वो अक्षय कुमार ट्रैफिक पुलिस के ड्रेस में रहता है, तो एक आदमी रॉन्ग साइड अपनी गाड़ी डालता है, तो गाड़ी सीटी बजा के रोकता है, नमस्कार आप तो तिलक साहब के नाती लगते, बहुत बहुत नमस्कार. तो बोलते तिलक साहब, ना ना मैं तिलक नहीं हूँ. अरे भाई तू, ये तो लोकमान्य तिलक मार्ग है, तुम्हारे बाप का नहीं है, तुम ये लॉन्ग साइड क्यों जा रहे हो, ऐसी वो जा रहा था. अब ऑल दिस प्रॉब्लम इज ह्यूमन बिहेवियर प्रॉब्लम, वेयर वी नीड कोऑपरेशन फ्रॉम मीडिया, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, सोशल ऑर्गेनाइजेशन, देन इट्स अवर माई ड्यूटी. इफ सपोज एनी वन हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट, आई एम रिस्पॉन्सिबल, बिकॉज द
The 40% of air pollution is because of transport ministry. Accident of 65% on national highway. I am trying my level best from last 10 years. I am doing everything because I am also facing in 2004 serious accident. So I am very much sensitive about it. But still, we are getting some good reducing the accident, but percentage is very low. So on the issue of taxation of vehicles, battery electric vehicles are currently at the lowest bracket in terms of the GST rate. There's a big gap between that and other technologies like flex fuel and hybrid. Is there a genuine plan to maybe try and include other technology streams into this, not just one technology at this point in time? First of all, import substitute, cost effective, pollution free and indigenous. Now I am coming with the flex engine car. It is the Toyota Innova car, first in the world, with compliance Euro 6 emission norms. It's on 100% bioethanol that generate power, 60% on electricity. And as compared with the petrol, the average is, rate of the petrol is coming 25 rupees per litre. Now Indian Oil has decided to open 400 pumps in Maharashtra, Uttar Pradesh, Karnataka and Tamil Nadu, because ethanol manufacturing, all the states are there. So it is green fuel. The most important thing is, now the cost of the electric vehicle, when it starts, the cost of the lithium ion battery was $150 per kilowatt per hour. Now it's coming to $105 per kilowatt per hour. So now Tata, then Adani, then Suzuki, Panasonic, or Ola, now they are manufacturing lithium ion battery in India. I am expecting in 2 years, the cost of the electric car, electric bus, and electric scooter auto rickshaw will be same with the petrol and diesel car, bus and scooter. I am giving you the example, just 1 month before I got opportunity to launch a CNG two-wheeler of Bajaj in Pune. So the average for CNG or two-wheeler motorcycle, the cost of 1 kilometer is coming 1 rupees, and for petrol it comes 2 rupees 25 paisa per kilometer. So saving is there. Now in LNG truck, the saving is there. In 2 years, you can get the price of the truck, 12 lakh rupees saving per year in LNG as compared with the diesel. Now the ethanol is the fuel. So day by day, we are developing alternative fuel, biofuel. And by making more number, it is going to reduce the cost. Even in electric also, I'm not against any subsidy, neither it is the subject of the ministry. But my opinion is, even I'm not opposing that the cost will be reduced because of number and because of cost, lithium ion battery and other components. Because in one bus, the cost of the lithium ion battery is 40 lakhs. So when it comes to 22 or 24 lakhs, 100% 20 lakh price is going to reduce. So I feel that the government policy for the starting is good to give incentives. Now on electric vehicle, the GST is 48%. So anywhere where it is to be import substitute, cost effective, pollution free and indigenous, we need to encourage that fuels and that technology that is in the wider interest of the country. And when the fuel is from the agriculture, we need to support our agriculture for that, and still it is economically viable. So that reason, government is encouraging different type of technology, and at our industry doing excellent job. Sir, you said the future of BJP is very good. So considering statements of Mohan Bhagwat ji and interview given to us by JP Nadda ji, what is the future of BJP and RSS relations? It's a good relation. I don't feel any problem. But sir, BJP itni badi ho gayi hai pichle kuch varshon mein ki ab usko नहीं लगता कि किसी बाहर के सपोर्ट की जरूरत है. तो नड्डा जी ने खुल करके कहा था कि अब हमको
आरएसएस के सपोर्ट की जरूरत नहीं है। और हम लोग जो देख रहे हैं पिछले वर्षों में, कभी लगता है कि आरएसएस बीजेपी के लिए लायबिलिटी है, कभी लगता है एसेट है। तो आपको लगता नहीं कि नड्डा जी ने जो बात कही है, अब संघ को अपना काम करना चाहिए और बीजेपी को अपना काम करना चाहिए? मुझे इतना ही लगता है कि ऑलरेडी आपने ही बहुत चर्चा करवाई है, मुझे कुछ बोलने की जरूरत नहीं है। मैंने आपको कॉल किया था, आपने बोला मैं दिल्ली आके इंटरव्यू दे रहा हूँ, बाद में आपने मना कर दिया। तो उसके बाद हमने अप्रोच भी नहीं किया। उसमें हम लोगों ने पाया था, थोड़ा भले पुराना आपको लगेगा, लेकिन उबर और ओला जैसी कंपनियों की जो इस समय मनमानी चल रही है, उस समय हमने देखा था कि उबर ने सरकार के कई मंत्रालयों, कई विभागों के साथ एग्रीमेंट्स किए थे कि हम यहाँ पर काम करेंगे और आपके साथ मिलकर ये करेंगे। कुछ एसटी कमीशन के साथ उन्होंने किया था, अलग अलग संगठनों के साथ किया था, लेकिन उसमें एक भी उन्होंने फुलफिल नहीं किया। तो इन ये जो कंपनियां हैं, इन पर इनको कंट्रोल क्या कहें, मींस उनको मॉनिटर करने का, उनको ठीक से काम करें और राइडर फ्रेंडली हों, इसके लिए आपकी तरफ से क्या? आपने कौन से एग्रीमेंट किया उन्होंने किसके साथ, मुझे मालूम नहीं। कई मंत्रालयों के साथ, कई आपने हमारी बात नेताओं की मिनिस्ट्री के साथ किया था, डिफेंस मिनिस्ट्री के साथ किया था, ट्राइबल फिनेंस, मुझे लगता है आप रेक्टिफाई करिए, साथ किया था, आप रेक्टिफाई करिए, जानकारी लीजिए। स्टेट गवर्नमेंट्स के साथ भी, स्टेट महाराष्ट्र गवर्नमेंट के साथ किया था, कर्नाटक के साथ किया था। देखो इट्स अ बिजनेस, मैं उनके दोनों किसी के सपोर्ट में नहीं हूँ। तुम्हारा ऑफिस है, तुम लोकतंत्र में हो, मीडिया हो, अल्टीमेटली दिस इज द बिजनेस। ये कोई चैरिटी, सोशल वर्क और एनजीओ नहीं है। ओला उसका एक बिजनेस है, एक मॉडल है, पूरे वर्ल्ड में काम करते हैं। और जो गवर्नमेंट ने, हमने ये प्राइवेट लोगों के लिए जो नियम बना है, मेरे डिपार्टमेंट ने ओला और उबर के लिए, उस नियमों को जब आप भंग करते हैं, तो नागपुर में जैसे हमारे यहाँ उन्होंने स्ट्राइक हुआ था, तो मैंने उनको एक सजेस्ट किया था, और सजेस्ट ये किया कि आप इलेक्ट्रिक कार ज़्यादा खरीदी करो। जहाँ 100 रुपये का पेट्रोल लगता है, वहाँ 60 रुपये की बिजली लगती है, तो प्रॉफिट ऑफ मार्जिन बढ़ती है, तो आप उनको ज़्यादा पैसे दो। तो उन्होंने काफ़ी बड़े प्रॉफिट इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ खरीदी की। दूसरी बात, ये जो जोमेटो टाइप जो थे, अमेजोन वगैरह, इनको मैं मिलकर मैंने उनको कहा कि आप इलेक्ट्रिक डिलीवरी के लिए यूज़ कर दो, उनसे उनकी कॉस्ट भी कम हुई, पोल्यूशन भी कम हुआ। अब काफ़ी बड़े प्रमाण पर उन्होंने जो उनके नियम बनाए हैं, उसमें जब तकरार आती है तो हम अनेक जगह पर उन पर कार्रवाई भी करते हैं, उनको बुलाते भी हैं, जो हमारे नियम बने उसमें। अब प्रॉब्लम है कि नियमों के बाहर जाकर हम बिजनेस करने वाले किसी व्यक्ति को ना कुछ कह सकते हैं, ना कुछ कर सकते हैं, फिर उसमें लोगों को जाने का मार्ग कोर्ट का हो सकता है। बट आप बीजेपी के नेता बातें बहुत अच्छी करते हैं, जैसे वंशवाद के खिलाफ, जब से बीजेपी जनसंघ बना है तब से सुनते बड़ा धन्यवाद, आपने कहा कि हम अच्छी बात, लेकिन उसके बाद वाला हो गए, बातें अच्छी करते हैं, तुम्हारे मुंह में घी शक्कर नहीं, लेकिन तुम दिल से कह रहे हो, लेकिन जब टिकट वितरण देखते हैं, और जब ये देखते हैं कि दूसरी पार्टियों के की वंशावली की चौथी पीढ़ी और तीसरी पीढ़ी जो एकदम ऑब्सोलेट टाइप हो रखे थे, उनको भी बीजेपी बहुत अच्छी पार्टी दिखती है कि यहाँ से हमारा राजनीतिक जीवन ये हो सकता है। तो ऐसा क्यों होता है कि बोलते कुछ और हैं और धरातल पर कुछ और होता है? और शायद ये भी एक वजह रही हो जो वर्कर्स इस बार आपके बहुत नाराज दिखे थे चुनाव में, एटलीस्ट जहाँ मैं गया था मैंने देखा था कि लोग आपके लोग ही खुश नहीं थे। दो चीज आपको बता दूं, मैं व्यक्तिगत रूप से अपने जीवन में दो चीजों के आचरण करता हूँ, आपको शायद मेरे भाषण मेरे कॉन्स्टिट्यूंसी के मिले नहीं होंगे तो यूट्यूब पर देखिए, कि जात पंथ धर्म भाषा और सेक्स, इसके आधार पर डिस्क्रिमिनेट करने वाली राजनीति मैं नहीं करूँगा। दूसरी बात, मेरे व्यक्तिगत परिवार में मेरी पत्नी, मेरी बेटी, मेरे बेटे कोई राजनीति में नहीं है। मैंने उनको एक बार समझा कर कहा कि मेरे को मेरे माता पिता से और मैंने जो कुछ कमाया ये तुम्हारा है,
पर मेरा जो राजनीतिक विरासत है उसके ऊपर अधिकार मेरे कार्यकर्ताओं का। तो मेरा लड़का करके तुम मेरे बाजू में बैठो न मैं पसंद करूँगा न मैं चाहूँगा। हाँ तुमको काम करना है तो मैंने पोस्टर चिपकाता था दीवार पर, ले वहाँ से तुम भी काम शुरू करो और तुम रिकग्निशन मिलो। अब प्रॉब्लम क्या है, कहाँ आता है, किसी का बेटा होना ये गुनाह भी नहीं है और ये एसेट भी नहीं है। अभी जैसे देवेंद्र फडणवीस हैं, इसके पिताजी कैंसर से जब काफ़ी सीरियस थे तो मैं उनके घर पर गया था, लॉ में था, तो मैंने कहा था कि हमारी सबकी इच्छा है कि इसको आप राजनीति में दीजिए हमारे साथ। उन्होंने कहा उससे बात करिए। अब उसके पिताजी MLC थे, उनके डेथ के बाद मैं बना था, तो कोई उन्होंने नहीं कहा। जब माँ और पिता कहते हैं कि मेरे लड़के को टिकट दो देन देर इज़ ए प्रॉब्लम, पर जनता और कार्यकर्ता कहते हैं कि इनको दो, इनको खड़ा करो। अभी जैसे योगी आदित्यनाथ जी थे, उनके जो पहले जो महंत थे वो थे, बाद में वो आए। तो कभी कभी क्या होता है कि ये कभी ऐसा होता भी है ऐसा नहीं भी होता है। प्रॉब्लम एक ही है कि जब आप पिता और माता जो राजनीति में है वो जब करती है टर्म डिक्टेट, मेरे लड़के को टिकट दो, दैट इज द प्रॉब्लम। लेट पीपल से, जनता कहे कार्यकर्ता कहे, तो ये इस प्रकार का वंशवाद नहीं है। जो वंशवाद बाकी पार्टी में हुआ उनमें क्या है कि एक लीडर फिर दूसरा फिर तीसरा फिर चौथा, एक ही परिवार का आदमी पार्टी का अध्यक्ष बनता है। हमारे यार मैं तो कभी, मैं आपको बता आज भी मैं आपके रोड पे कंफ्यूज हूँ, मुझे एक ही रोड मालूम क्यों, मैंने वो बनाया मेरठ एक्सप्रेस हाईवे 16 लेन का, आज भी मैं पूछ रहा हूँ ये किधर से जा रहे, इधर गाजियाबाद कैसे लगता है, वो तो सीधा था ये, यानी मैं कंफ्यूज हूँ मुझे मालूम नहीं है। प्रॉब्लम ये है कि आप एक समझिए कि राजनीति भी बदल रही है, लोग भी बदल रहे हैं, अल्टीमेटली जिसमें दम है जिसमें मेरिट है वही आगे जाता है। अभी कोई पत्रकार है, पिता भी अच्छे पत्रकार है, लड़का भी अच्छे है, चित्रकार है अच्छे है, क्रिकेटर है, अभी सुनील गावस्कर का लड़का भी क्रिकेट खेलता है, सचिन का भी खेलता है, पर सचिन सचिन रहा। तो ये क्या है कि ये मैं अनुवंशिकता को मानता भी नहीं हूँ, पर सच्चाई ये है कि ये अभी हमने वो भी देखा है, ये एक अभिनेता बहुत बड़ा है उसका लड़के को उतना सक्सेस नहीं मिला। कभी कभी ये डिजायर लाइफ में होता है। और आप जो कहते हो इसको वंशवाद, इसको ठीक प्रकार से एनालिसिस करके समझना पड़ेगा। एकदम ऐसा किसी को अगर हम कहेंगे तो हम लेजिटिमेट और जुनैन अधिकार केवल किसी का लड़का और लड़की होने के कारण उसको डिप्रेड करेंगे, ये अच्छा, ये ठीक नहीं होगा। बट सर ये तो BJP का ही ये बड़ा मुद्दा है, डायनास्टी फैमिली पॉलिटिक्स, दिस इज BJP ने इसको आगे कर दिया, कोई और पार्टी ने नहीं किया। तो किया ना, मैं आपको बता रहा हूँ, जहाँ पिता पुत्र कहते हैं कि मेरा लड़का टिकट दो, ये गलत है। When the after the parliamentary election, some people in Delhi felt that you should be in charge of the Maharashtra assembly poll, and you were not inclined. मैं अभी भी महाराष्ट्र में पिछले लोकसभा में मैंने अपने देश भर के दौरे कैंसिल करके महाराष्ट्र में 55 लोकसभा क्षेत्र में टूर किए और अभी भी विधानसभा में मैं पूरी तरह But you didn't want to take charge. ऐसा कुछ नहीं, पार्टी जो काम देगी मैं करूंगा। And other thing is, as you rightly said, that the BJP government is Modi ji's government is well settled now. But somehow this perception is there कि पूरा 5 साल नहीं चलेगा. So how would you feel that if they get rid of this perception? देखिए, image versus reality and ground reality versus perception. इमेज वर्सेस रियलिटी एंड ग्राउंड रियलिटी वर्सेस परसेप्शन, पर सच्चाई ये है कि हम लोग निश्चित रूप से कभी कभी तो भी ऐसा होता है, कभी प्रकाश होता है कभी अंधेरा आता है, कभी जीत होती है कभी हार होती है, कभी सब बातें स्पार्टन पॉपुलर कंटिन्यूस, कोई हर मैच में सेंचुरी नहीं मारता, तो ये तो चलता है। पर मुझे लगता है बाय एंड लार्ज आज जिस प्रकार की पार्टी आए, जिस प्रकार की नेता आए,
और देश के भविष्य के बारे में अगर चिंता करेंगे तो इस देश की जनता का आज भी हमारे ऊपर विश्वास है और हम ही देश के तकदीर और भविष्य को बदल सकते हैं। और लोग निश्चित रूप से पूरी ऑल इंडिया में नॉर्थ ईस्ट से लेकर सब जगह पर अब हम पहुँचे तो निश्चित रूप से जनता का समर्थन मिलेगा और हम ही सत्ता पर भी रहेंगे और देश का विकास भी करेंगे। सर, मेरा नाम हरि किशन है। अभी हाल में केंद्रीय मंत्रिपरिषद की बैठक हुई थी, प्रधानमंत्री जी ने बैठक की थी, जिसमें उन्होंने सभी मंत्रियों से कहा कि पिछले 10 साल से आप रिफॉर्म, परफॉर्मेंस, ट्रांसफॉर्म का मंत्र फॉलो कर रहे हो, अभी मैं आपसे कहूँगा कि इसमें आप इन्फॉर्म भी जोड़ लीजिए। तो प्रधानमंत्री इतने लोकप्रिय नेता हैं, बड़े वक्ता हैं, तो उनको एक तो मैं जो आपसे समझना चाहता हूँ कि उनको इस समय क्या आवश्यकता पड़ी जिसकी वजह से वो अपने मंत्रिपरिषद के साथियों को कह रहे हैं कि आप इन्फॉर्म करो, और उस बैठक के बाद आपने और आपके साथियों ने किस तरीके से उसको व्यवहार में उतारने की कोशिश की और क्या उसकी आवश्यकता थी? अब उन्होंने क्यों कहा, उनको भी आइडिया एक्सचेंज में कभी एक उनका करिए तो बाकी जहाँ तक इन्फॉर्म की बात उन्होंने जो कही है उसके पीछे था कि एक हमारी भी कभी कभी कमी होती है कि भी हम, ये मेरा भी नेगेटिव पॉइंट है, हमारा कोई पीआर नहीं होता, कोई न्यूज़ नहीं बताते, किसी को फोन नहीं करते, एक रुपए का काम करते हैं लोग 10 रुपए का प्रचार, हम 10 रुपए का काम करते हैं 1 रुपए का प्रचार। तो प्रधानमंत्री जी ने कहा कि हमने किया हुआ जो समाज के लिए, देश के लिए अच्छा काम है वो परफॉर्म करना ही पर्याप्त नहीं है, तो उस जनता तक तो वो पहुंचाना इज वेरी इम्पोर्टेंट, तो वो बात उन्होंने कही हुई। You've spoken very passionately about biofuels, and you have been generally very positive about biofuels. So you started off by allowing ethanol to be produced directly from sugarcane juice and from bee molasses. Then you also supplied FCI rice to distilleries to produce, and then maize. But slowly, you banned use of sugarcane juice, direct sugarcane juice. Then you stopped supply of rice, and then now with maize, now like as you mentioned, maize prices have gone up, and now I think the feed manufacturers etc. are now saying that we are short of maize. You think in India can we sustain this biofuel? Is there a conflict between food and fuel? I mean, in the long run, because ultimately see, we have to feed whatever, 1.4 crore, 1.4, so many mouths, right? I mean, ultimately, will this be a problem according to you? Yes, सबसे बड़ा problem ये है कि दिल्ली, यहाँ की सरकार से लेकर मीडिया तक, ये अर्बन सेंट्रिक है। आपके पास तो गांव, गरीब, मजदूर, किसान की आवाज ही नहीं पहुंचती। दूसरी बात, आपने जो बताई ये दोनों पॉलिसी टेम्परेरी थी, वो बदल गई, चावल भी आ गया और शुगर के जूस का भी हुआ। मैं एक दूसरी बात बताता हूँ, हमारे देश में शुगर सरप्लस, इस साल शुगर 280 लाख टन स्टॉक में है और अभी अक्टूबर में शुगर चालू हो जाएगी। हमारे देश में, वर्ल्ड में शुगर का भाव अभी 49 रुपीज़ पर केजी है, हमारे यहाँ 36 रुपीज़ पर केजी है। अब शुगर मिल की स्थिति ऐसी है कि ऐसा कोई धंधा चल सकता है? आपका भी मजाक में कहता हूँ, जो पिछले जन्म में पाप करता है वो एक तो शुगर फैक्ट्री डालता है, तो अखबार शुरू करता अब मैं आपके लिए नहीं कहूँगा, विवेक इज माई गुड फ्रेंड, इज डूइंग गुड जॉब, पर बाकी अखबार वालों की स्थिति में मोर सर्कुलेशन मोर लॉसेस, लेस सर्कुलेशन मोर एडवर्टाइजमेंट गुड प्रॉफिट, तो ये वैसे इसका। अभी देखो देश में शुगर सरप्लस, कॉर्न सरप्लस, अभी थोड़ा अभी भाव बढ़ा, 1200 रुपये पर क्विंटल पे आया। चावल सरप्लस, गेहूँ सरप्लस। अब मुझे बताइए कि 1.5 लाख करोड़ का एडिबल ऑयल केवल इंपोर्ट होता है जिसमें हम शॉर्ट में हैं, पल्सेस में कभी हम खूब प्रोडक्शन होता है, कभी कम हो जाता है, उसमें किसान मर जाता है। मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, आपसे 25 साल पहले
क्यों किसान को चीज लगती फर्टिलाइजर का रेट क्या था, और 25 साल के समय है चावल का रेट क्या था, गेहूं का रेट क्या था, शुगर का रेट क्या था, और आज के पेस्टिसाइड्स केमिकल फर्टिलाइजर का रेट क्या हुआ, इसके क्या हुआ, गेहूं सस्ता ब्रेड बिस्किट महंगे, कपास सस्ता कपड़ा महंगा, टमाटर संतरा सस्ता जूस महंगा। यानी स्थिति ऐसी है कि कुछ समय यूपी में ये जो पोटैटो है आगरा और यहाँ 1 रुपए को फेंक देते हैं, नासिक में ओनियन फेंक देते हैं, यूनियन का वो 50 रुपए हुआ तो गले में दिल्ली में ओनियन डाल के लोग घूमते हैं और आप लोग फ्रंट पेज पर उसके फोटो जानते हैं, और जब ओनियन 1 रुपए में आता है और जब फेंका जाता है तब आपके यहाँ छोटी न्यूज भी नहीं आती। मुझे बताओ एग्रीकल्चर कहाँ जाएगा, गाँव गरीब मजदूर किसान कहाँ जाएगा, कब ये देश में ये डिस्पैरिटी, जातिवाद की बात छोड़ो, ये सोचो इकोनॉमिक इक्वालिटी अगर लानी है तो ये गांव कब समृद्ध संपन्न होंगे, और जब मिनिमम प्राइस नहीं मिलेगी तब कब होगा। तो मैं पैशन नहीं है, मैं कन्विक्शन का हूँ कि डाइवर्सिफिकेशन ऑफ एग्रीकल्चर टूवर्ड्स एनर्जी एंड पावर सेक्टर, मैं बोलता नहीं हूँ मैं करता हूँ। मेरे को 9 PhD मिली है, 6 मुझे एग्रीकल्चर में मिली है, और मैं दिल से, मेरे यहाँ 10,000 किसानों ने आत्महत्या की है, मेरी भी अब धीरे धीरे उम्र में मुझे लग रहा है कि मैंने अपना लाइफ किसानों के लिए, मैं पूरा वही काम करते रहता हूँ। आई एम नॉट ए प्रोफेशनल पॉलिटिशियन, मैं मैक्सिमम काम सोशल प्रोजेक्ट में करते रहता हूँ। मुझे बताओ ऐसे घर देखे मैंने जिनके घर में 40-35 साल की किसान ने आत्महत्या की, अब मुझे बताइए कि ये फूड वर्सेज फ्यूल में, आप फूड देश में कमी है ही नहीं। पंजाब और हरियाणा में 3 साल पहले चावल रखने के लिए जगह नहीं थी, रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर रखा था, जो ग्रीन रिवॉल्यूशन हुआ स्वामीनाथन जी के बाद, प्रोडक्टिविटी बढ़ी, अब बायोटेक्नोलॉजी आई, रेट्स बढ़ गए, आज कोई कमी नहीं है। और आपको बता दो इतना इथेनॉल तैयार हुआ, कोई शॉर्टेज हुआ कोई गेहूँ चावल का, कुछ नहीं हुआ। और इसलिए मेरा आपको कहना है कि ये जो अर्बन सेंट्रिक थिंकिंग करके ये एंटी एग्रीकल्चर, एंटी रूरल, एंटी पुअर, एंटी फार्मर, ये जो स्टैंड है एक बहुत अच्छे विद्वान है, बहुत रिस्पेक्टफुल व्यक्ति है, मेरे मित्र भी है, एक समय फाइनेंस डिपार्टमेंट के सेक्रेटरी भी थे, बहुत अच्छे व्यक्ति है, आजकल पुणे में रहते हैं, उन्होंने ये चालू किया फूड वर्सेस फ्यूल। तो मैंने उनको बड़ा नाराज हो गया, बोला ये आप ऐसा क्यों लिखते, कहाँ फूड की कमी है। अब मुझे बताओ 20% इथेनॉल डालने का 16% तक पहुंच गया, कोई फूड का प्रॉब्लम आया कहीं हमारे देश में? अब एग्रीकल्चर बदला है, प्रोडक्टिविटी बढ़ी है, हाइब्रिड सीड्स आए हैं। अब देखिए अभी अमेरिका में 1 एकड़ में 30 क्विंटल सोयाबीन होता है, और ब्राज़ील में 28, अर्जेंटीना में 26, और भारत में 5 क्विंटल। इस बार मेरे पत्नी को अवार्ड मिला क्योंकि 11 क्विंटल हुआ। अब प्रोडक्टिविटी बढ़ती जा रही है, लैंड भी बहुत है, मुझे लगता है ये प्रॉब्लम नहीं, ये बिल्कुल मत लाइए इस देश में, हमें चलो गांव की ओर। देखो मैं आपको बहुत, मैं सपने बताने वाला नहीं हूँ, मैंने जो बोला जो नहीं हुआ ऐसा कहने वाला कोई पत्रकार मुझे कह दे, मैं आपको बताता हूँ, मैं ये बिल्कुल विश्वास के साथ बताऊँगा कि ये फिर से एक बार आएंगे, जैसे वो एक पिक्चर आया था शायद चलो अपने देश को, ऐश्वर्या राय थी और कोई बड़ा पिक्चर बहुत अच्छा था, शायद रणधीर कपूर का था क्या, किसी का था, आरके फिल्म्स का था शायद, चलो अपने देश की ओर, सुंदर पिक्चर, ऑल आउट टू चले, वैसे मैं ऑल आउट टू चले, वैसे मैं बता रहा हूँ, अब धीरे धीरे फिर से लोग, ये जो 30% माइग्रेशन हुआ है अर्बन पॉपुलेशन का, बिहार यूपी में बड़े प्रमाण पर लोग अपने गांव की तरफ फिर से जाएंगे, एग्रीकल्चर इकोनॉमिकली वायबल होगी, फ्यूल के कारण 22 लाख करोड़ का जो इंपोर्ट है इसके 10 लाख करोड़ अगर रूरल एग्रीकल्चर इकोनॉमी में जाएंगे तो एम्प्लॉयमेंट क्रिएट होगी, पर कैपिटा इनकम बढ़ेगा, एग्रीकल्चर ग्रोथ रेट बढ़ेगा,
और गांव का इंफ्रास्ट्रक्चर बदलेगा, मेरा विश्वास है। सर, आई एग्री विद यू, बट इट इज योर गवर्नमेंट व्हिच बैंड अनियन एक्सपोर्ट्स, इट इज योर गवर्नमेंट व्हिच बैंड व्हीट एक्सपोर्ट्स, इट इज योर गवर्नमेंट व्हिच बैंड, आई मीन व्हिच रेस्ट्रिक्टेड राइस एक्सपोर्ट्स। हम जैसे लोग जो सवाल पूछते हैं सरकार में क्या होता है, मैं आई एम बिग फॉलोअर ऑफ शरद जी, तो वो मैं उनके वाक्यों को और भाषणों को याद रखता हूँ। यहाँ पार्टी नहीं, जात नहीं, पंथ नहीं, धर्म नहीं, यहाँ जाते दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता, चेन्नई, अर्बन सेंट्रिक पूरा माइंड सेट है, और ब्यूरोक्रेसी भी वहीं से आती है। अब मैं विदर्भ में 10,000 किसान आत्महत्या नहीं करते, तो मैं भी आज ये कर रहा हूँ। आज मैं खेती मेरे घर में फॉर्म में रहता हूँ, मैं इसराइल में 5 बार जा रहा हूँ, मैं वो देख रहा हूँ कि अपने बंगले में एयर कंडीशन बंगले में वो बैठता है, कंप्यूटर पे पूरा कंट्रोल करता है, और क्या प्रोडक्टिविटी है। मैं आई एम कॉन्फिडेंट है, मैं 4 चीनी मिले चला था, 6 लाख, अब मैं बिजनेस मैन नहीं हूँ, तो ये दिल्ली में कोई सेवा का काम ही नहीं करता तो बोला तो ये उद्योगपति करके आप होंगे, आई एम नॉट इंडस्ट्रियलिस्ट। बिजनेस कमाता तो टनल रोड में आप करोड़ों के काम करते, आई वॉन्ट एक्सपर्टाइज, पर मैं महिलाओं को काम देता हूँ, चिंदी उसे गाली से तैयार करता, मेरा टर्न ऑन 2,500 करोड़ का, और मैं 15,000 लोगों को जॉब दे चुका हूँ। अब मेरी पैरेलल सरकार, मैं नहीं हूँ किसी की डिपेंड, मैं किसी का हार्ट का ऑपरेशन में अपना चेक फाड़ के देता हूँ, और ये मैं लोगों की सेवा करता हूँ। अब मुझे, मैंने अपने यहाँ पूरे विदर्भ का कम से कम, मैं जेल में ताकत नहीं जा रहा, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ, और काफ़ी बदलाव आया है, अब देश बदलेगा। वाटर कंजर्वेशन में मैं आपको जरूर रिक्वेस्ट करूँगा, हमने एक काम किया इसके ऊपर, आप कोई स्टडी करिए, दौड़ने वाले पानी को चलने के लिए लगाओ, चलने वाले पानी को रुकने के लिए लगाओ, रुके हुए पानी को जमीन को पीने के लिए लगाओ, गाँव का पानी गाँव में, खेत का पानी खेत में, घर का पानी घर में। मैंने पंजाब राव कृषि विद्यापीठ यूनिवर्सिटी, उसमें 36 तालाब फुकट में बना दिए, जो 300 एकड़ इरीगेशन था वो 6,000 एकड़ हो गया। मैंने अजिंठा से इसमें बहुत काम उसमें पानी में किया, और मेरे घर पर 3 कुएँ है, 1 घंटा चलता था, मैंने नाले का खोलीकरण रुंदीकरण किया, वाटर कॉन्जर्वेशन हुआ। अब मेरे यहाँ 7,500 हॉर्सपावर के 3 पंप है, और 6-8 घंटे पानी चलता है। देखिए, गाँव तेजी से बदल रहे हैं, इरिगेशन बढ़ रहा है देश में, और देख दूसरा मिथ्या तथ्य कि ये चावल को कितना पानी लगता, गन्ना कितना पानी लगता, सब पानी जाएगा, इस देश में कोई पानी की कमी नहीं है। मैं वाटर रिसोर्स मंत्री था, एक बार आप अलग से इसका अध्ययन करिए, मैं पोलावरम, मैंने 60,000 करोड़ का ये मंजूर किया, 30,000 करोड़ आंध्र के लिए। पोलावरम के बाद 1,300 TMC पानी समुद्र में जा रहा है, कोई चर्चा नहीं, कोई चिंता नहीं, और वही पानी को फिर मैंने एक स्कीम बनाई, 47 प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाए थे रिवर कनेक्टिविटी के, कि गोदावरी का पानी कृष्णा में, कृष्णा का पानी पेन्नार में, और पेन्नार का पानी कावेरी में लेकर टेल इन टू तमिलनाडु। आज कर्नाटक और तमिलनाडु का झगड़ा, दोनों चीफ मिनिस्टर को बिठाया, झगड़ा नहीं रहेगा, और 23 झगड़े थे, 17 महीने पूरे इधर के बिठाए, और आज भी भारत और पाकिस्तान जब हुआ तो 3 नदियां भारत को मिली, 3 पाकिस्तान को मिली, हमारे अधिकार का 3 नदियों का पानी पाकिस्तान में जा रहा है, और वो लाने के लिए कोई बात नहीं हो रही, और पंजाब हरियाणा सुप्रीम कोर्ट में मामला चलता है और आगे चल रहा है। तो देश में पानी की भी कमी नहीं है, और ये फूड वर्सेज फ्यूल में कोई फूड की भी कमी नहीं है, और पानी इतना ज़्यादा है कि मुझे लगता है पानी के नियोजन की कमी है। दो बातों को ठीक से किया तो एग्रीकल्चर रूरल ट्राइबल को भी फायदा होगा, और अर्बन को भी कोई प्रॉब्लम नहीं। सर, मैं ये पूछना चाह रहा था, ये भारत माला परियोजना का स्टेटस क्या है, क्योंकि नए अवार्ड बंद पड़े हैं, वो हैज इट बीन अबैंडनड और इट्स स्टिल देयर एंड वो वर्किंग ऑन द फाइनेंशियल कॉस्ट। अभी बंद पड़े थे, अभी नहीं है, अभी सब प्रोजेक्ट क्लियर होना शुरू हो गया, और उसको अभी 47 विजन जो प्रधानमंत्री जी के, उसमें हम लोग कैरियर वाइज कर रहे हैं, और लगभग अब क्लियरेंस चल रहे, पिछली मीटिंग में 51,000 करोड़ के प्रोजेक्ट हुए मंजूर, अभी इन प्रोसेस में 40-50,000 करोड़ के प्रोजेक्ट है, और मैं दिसंबर तक 2,00,000 करोड़ को पूरा करेंगे। सर, लेकिन मैं भारतमाला परियोजना को पूछ रहा था, क्योंकि उनके कुछ अवार्ड अभी बचे हुए थे,
तो उस पर वो सब प्रोजेक्ट इसमें डाल दिए। अच्छा, ये सब इसमें डाल। और सर एक मोनेटाइजेशन पे बात करनी थी, क्या कोई नई इनविट की बात हो गई थी? NHI वुड सेट अप अ न्यू। सर पैसा खर्चे नहीं होता ना सर, मेरे पास कोई पैसे की कमी नहीं। आपको बताओ, मैं इनविट मॉडल में मुंबई स्टॉक एक्सचेंज गया, 7 दिन का टाइम था, मैं गोवा फैमिली के साथ गया था। पहले दिन 7 घंटे में 7 times ओवर सब्सक्राइब हुआ। वो मुझे फाइनेंस मेंबर बोला, सर पैसा वापस कैसे करूं, तुम आओ ये। मैं खाली हूँ क्या, परिवार के साथ आया। बोले तब तक इतने पैसे, बरसात पड़ रही पैसे की, फटाफट आ रहे। दूसरे दिन सुबह गोवा से उठ के मैं गया मुंबई, घंटी बजाई स्टॉक एक्सचेंज में और बंद किया। इस देश में पैसे की कमी नहीं, ये मेरे ऊपर विश्वास रखो आप। 50,000, 1,00,000 करोड़ जो बोलता हूँ, एक तो बोल दो मेरे को, मैं कोई होता नहीं। पैसे की कमी नहीं इस देश में, ईमानदारी से काम करने वालों की कमी है। अगर हम काम करेंगे तो कोई कमी नहीं। और दूसरा, हमारा जो मॉडल है उसमें वो सक्सेसफुल है। कोई बाप, आप ही लोग कभी चपते NHI डेट ट्रैप में है, कोई टोल के ऊपर कार ही चलाता है। अब मुझे अब टोल पर आपने सवाल जरूर पूछे, मुझे मैं बताऊंगा। सर उसका स्टेटस कैसा है, जो GIS पे चल रहा है? आई मीन दिस टोल बैरियर्स वुड गो अवे। एक ग्लोबल टेंडर आया था उसका, कुछ ग्लोबल टेंडर निकल गया है, 5 pilot प्रोजेक्ट सक्सेसफुल हुए हैं। अभी उसमें एक्सपर्ट लोगों में और मेरे में थोड़ा दूम है, अभी ऑफिशियली कुछ हुआ नहीं है। पर मैं सलाह लेने के लिए कहूँ, क्या है कि अभी हम लोग टोल इकट्ठा करने के लिए हम लोग 14% खर्चा करते हैं। अब मेरा मॉडल ऐसा है कि टोल इकट्ठा करने वाला मुझे 2% देगा, यानी 16% का मेरा फायदा होगा। तो हमने उनको ये कहा है कि आप हमारा पैसा 15 दिन तक रख सकते हैं बैंक को। तो टेक्नोलॉजी प्रोवाइडर और बैंकर जॉइंट वेंचर करें और वो 15 दिन में वो खेल के पैसा कमाए और हमको 2% है और 15% खर्चा जो हमारा सेविंग हो जाए और बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर वो ही खड़ा करें। तो अब वो थोड़ा डिस्कशन में है। करें। हाय सर, माय नेम इज धीरज मिश्रा, आई हैव जस्ट रिसेंटली स्टार्टेड कवरिंग MORTH। माय क्वेश्चन इज, रिसेंटली मिनिस्ट्री अलाउड स्टेट्स टू एक्सेप्ट इवन सिंगल बिड फॉर द हाईवे प्रोजेक्ट्स। So my question is, I mean, what is the reason? Is there not sufficient container in the market, or is it taking so much time? ऐसे ये finance ministry का एक circular है, उसके अनुसार ये निकाला हुआ है कि कोई project ऐसे होते हैं कि एक ही tender आता है, technically qualified हो गया, फिर हम 2 बार निकालते, फिर एक ही आता, फिर तीसरे बार निकालते एक ही आता है। तो जो tender निकालने वाली authority है वो convinced होती है कि ये ठीक price है, ठीक से आया है, तो एक टेंडर भी आता है तो वो स्वीकार सकता है। ऐसा सर्कुलर विद द गाइडलाइन ऑफ फाइनेंस मिनिस्ट्री। विल दिस नॉट लीड टू लेस प्राइस डिस्कवरी और इट काइंड ऑफ, आई नहीं रहा कोई ना, इसलिए वो कन्विंस होगा तब। सर वन मोर क्वेश्चन, रिसेंटली सो देयर हैज बीन अ सॉफ्टवेयर डेवलप्ड बाय NHAI रिगार्डिंग, नाउ NHAI ऑफिशियल कैन check the congestion at the toll plazas. So is there any plan to extend this service to public as well, so that they can check the congestion in advance? अभी उतना perfect नहीं हुआ, अभी चल रहा है। अलग अलग ऑस्ट्रेलियन कंपनी है, बहुत लोगों ने प्रेजेंटेशन दिया है, अभी हम लोग ठीक से समाधान ही नहीं हुए। नमस्ते सर, निखिल गणकर, आपने कुछ समय पहले भी रोड सेफ्टी की बात की है और आपका मंत्रालय चारधाम परियोजना को काफी ये अंत तक अभी आ गया है, इम्प्लीमेंटेशन इसका, और इसके संबंध में काफी सारे सवाल खड़े हैं। एक तो ये है कि हम लगातार देख रहे हैं कि मॉनसून में खास करके लैंडस्लाइड्स, वो जो जोन्स है वहाँ पे एग्जिस्टिंग लैंडस्लाइड्स भी है और नए भी बढ़ गए हैं कंस्ट्रक्शन को लेकर आफ्टर दिस हाईवे वॉज इम्प्लीमेंटेड, एंड यू हैव ऑल्सो बीन मीटिंग अ लॉट ऑफ एक्टिविस्ट एज पर माय इन्फॉर्मेशन टू improve this implementation. So do you think that there needs to be some kind of rethink on how this implementation happens, considering that this construction is happening in a very fragile area? देखिए, चार धाम का जो प्रोजेक्ट है उसमें 700 किलोमीटर लगभग हो गए, वो आखिरी का 180 किलोमीटर है भागीरथ जो है ना, इको जोन। मैं आपको सबसे पहली बात बताता हूँ कि मैं महाराष्ट्र से, घाणेकर तुम्हें कुठले राहणार आहे? मुंबई। मुंबई
हमारे यहाँ जो डेक्कन है, सह्याद्री है, वो ब्लैक रॉक को हम पहाड़ समझते हैं। ये हिमालयन है, मिट्टी है, सफ़ेद दगड़ है उसमें, और ये बहुत ही फ्रेजिल टाइप का है, तो ये यार टिकता ही नहीं कुछ, तो वो लगातार कोलैप होता है, पानी आती है, बादल फटता है। यहाँ की दिक्कत अलग है। अभी ऑस्ट्रिया और स्विट्ज़रलैंड में जो है वो सेम है, तो हमने उनसे लाकर कुछ कोशिश कर रहे हैं। अभी एक जो आखिरी का जोन है उसके एक्टिविस्ट भी मुझे मिले, सुप्रीम कोर्ट ने एक शिक्षित साहब की कमेटी भी अपॉइंट की है, उसमें मेरा भी एक मत बना है कि हम लोग रोड बनाने के बाद अगर लैंडस्लाइड होते ही रहेंगे तो भले पैसा ज़्यादा लगे, हम पहला एक काम करें कि जहाँ लैंडस्लाइड हो रही वहाँ से पहला पर्याय करें कि ऐसा रोड दूर से ले जाकर वाइडेक्ट बनाए ताकि पहाड़ लोगों के ऊपर ना गिरे। सेकेंड ऑप्शन हम ये करें कि टनल, हम ज़्यादा पैसा खर्चा हो तो होने दो पर हम टनल बने और टनल बनाकर ये करते देखिए। तीसरी बात, कुछ जगह पर हमने ऐसा किया है कि ये जैसे आपका रूफ है ना, अभी ये जगह है और वहाँ पहाड़ है, तो इधर पिलर लिया, इधर पिलर लिया और उधर स्लैब रख दी, तो ये टेक्निक यूज़ किया। फिर कुछ जगह क्या किया कि पुशबैक टेक्नोलॉजी से प्रीकास्ट का ऐसा बॉक्स ला के उसको ढकलते जाते हैं ताकि ऊपर उसके ऊपर गिर जाए। अब उसमें अलग अलग प्रकार की स्पेसिस लगाना, वो सॉइल स्टेबिलाइज करना, पत्थर की दीवार तैयार करना। अब स्विट्ज़रलैंड से मेरे जो प्राइवेट सेक्रेटरी है वो वहाँ के ट्रेनिंग करके आए हुए हैं, उनके कंपनियों को भी बुलाया था। अब कोशिश कर रहे हैं पर ये बड़ा डिफिकल्ट टास्क है, और इसलिए अभी जो है उसमें हम रीथिंक कर रहे हैं कि कुछ जगह पर हम टनल बना सकते तो टनल बना सकते। इसी जोन में भागीरथ जोन में दे हैव ऑलरेडी गॉन अहेड फॉर सीकिंग फॉरेस्ट डाइवर्जन, तो क्या इसमें कुछ बदलाव आएगा कि उसी ओल्ड प्रपोजल पे या नहीं? सर हम कोई रिजिड नहीं है, अभी जो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन है और शिक्षित साहब की कमेटी है, तो मैंने बीआरओ को कहा कि देखिए दो चीज़ें, पैसा ज़्यादा होगा लगेगा तो चलेगा, क्योंकि मेरा भी माइंड बदल गया, लोग नहीं भरने चाहिए, ज़्यादा लगेगा तो फिर जाएंगे उनके पास अप्रूवल लेके, आपको चेंज करना है तो डीपीआर चेंज करो, बट डोंट कॉम्प्रोमाइज विद द लाइफ ऑफ द पीपल। बहुत लोग मर गए और हम नहीं चाहते। अब फिर भी वो इतना डिफिकल्ट टेरिन है कि इसकी सब समस्याओं के जवाब निकलना कठिन है। जो लोग सलाह दे रहे उनसे भी मैंने बात की, उनका मैंने 2 घंटे सुना, और सुनने के बाद अब इंस्ट्रक्शन दिए कि केस टू केस आप तैयार करिए, बीआरओ को भी। असद देन मंदिता। सर मेरा नाम असद है, मैं एक सवाल आपसे थोड़ा पॉलिटिकल पूछना चाह रहा था। सर ये जो बुलडोजर जस्टिस का पूरा नया चलन पिछले कुछ सालों में देखा गया है बीजेपी रूल्ड स्टेट्स में, इस पे अभी सुप्रीम कोर्ट ने भी हैज गिवन अ वेरी स्टर्न ऑब्जर्वेशन ऑन दिस, व्हाट इज योर टेक? ये जो लोग जो क्राइम में अक्यूज्ड हैं विदाउट बिफोर देयर कन्विक्शन एंड इमीडिएटली आफ्टर देयर अक्यूज्ड, क्या ये सही है? इन लोगों के घर गिराना और इनकी फैमिलीज भी इससे अफेक्ट होती हैं? देखिए ये तो केस टू केस, कौन क्या कर रहा है, क्या केस है, उसके ऊपर कुछ कहना उचित होगा, मुझे इसकी पूरी जानकारी नहीं। शुरुआत में आपने बात की कि जो बीजेपी को सेटबैक मिला या जो रिजल्ट्स आए उसकी वजह थी एक विस्पर कैंपेन जो ऑपोजिशन ने चलाई, पर हम लोग जानते हैं कि आप उन बीजेपी नेताओं में नहीं है जो ऑपोजिशन को या तो एनिमी माने या एंटी नेशनल माने, तो उस कॉन्टेक्स्ट में आप ऑपोजिशन में कुछ ऐसा भी किया जो आपको लगता है जिसकी वजह से उनको गेंस आए, और दूसरा अब जब गेंस आ गए हैं आप इसको अच्छा मानते हैं पॉलिटी के लिए कि एक मजबूत ऑपोजिशन है आज के दिन में और एक आवाज़ आज उनके पास आवाज़ और स्पेस ज़्यादा है, तो क्या ये अच्छा है पॉलिटी के लिए या आपको लगता है बीजेपी जिस तरह से हावी थी पहले वो बेटर था पॉलिटी के लिए? देखिए हम वर्ल्ड की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है, प्रधानमंत्री जी कहते हैं मदर ऑफ डेमोक्रेसी, और डेमोक्रेसी जो 4 पिलर पर खड़ी है उसमें जुडिशियरी है, मीडिया है, लेजिस्लेटिव विंग है और एग्जीक्यूटिव विंग है, और लोकतंत्र में रूलिंग पार्टी एंड अपोजिशन पार्टी, जैसे वो गाड़ी के व्हील बैलेंस होते हैं रेलवे को या कार के हो, उसी प्रकार से दोनों का रोल बहुत इम्पोर्टेंट है।
और हमारा ये सौभाग्य रहा कि ओरिजिनली हमारी पार्टी को अनेक सालों तक विपक्ष में भी रहना पड़ा और अब सत्तारूढ़ पार्टी में भी है, तो सबने मिलकर काम करना, सबका साथ सबका विश्वास सबका प्रयास, यही भाव रख कर काम करना, यही लोकतंत्र का अर्थ है। और इसलिए बाकी चलता ही है। देखो वो चेयर ही ऐसी होती है, मैं लीडर ऑफ ओपोजिशन था तो वहाँ बैठने के बाद वैसे ही बोलना पड़ता है, और नहीं बोला तो तुम लोग लिख देते कि ये मैनेज हो गया लीडर ऑफ ओपोजिशन, ये हल्ला नहीं कर रहा, हल्ला करेंगे तो लिखते हाउ ही इज इरिस्पॉन्सिबल। अब दोनों ओपोजिशन डबरी बजती है, तो ऑपोजिशन पार्टी का भी काम होता है चिल्लाना वगैरह, वो उनका भी हमें समझना चाहिए। हमारा भूमिका कभी जैसे हीरो की है, कभी विलन की। स्ट्रॉन्ग ऑपोजिशन अच्छा है देश के लिए कि नहीं? लोकतंत्र के लिए अच्छा। अपोजिशन पार्टी का देखो, राज्य सत्ता पर धर्म सत्ता का अंकुश, और राजनीति यानी लोकनीति, राष्ट्रनीति और समाज नीति, एंड पॉलिटिक्स इज द इंस्ट्रूमेंट ऑफ सोशियो इकोनॉमिक रिफॉर्म। तो ये मुझे लगता है कि जो हमारे सामाजिक और राष्ट्रीय उद्दिष्ट है उसमें विपक्ष और सत्तारूढ़ पार्टी में कोई डिफरेंसेस नहीं है। हम लोग अगर सुरक्षा का मुद्दा, ये विवाद का नहीं है, गरीबी दूर करना, रोजगार निर्माण करना, ये कोई विवाद के मुद्दे थोड़ी है। सबने जहाँ है वहाँ मिलकर काम करें, जहाँ नीतियाँ ठीक नहीं हुआ विरोध कर रहे हैं उनका अधिकार है। ये ऐसा है कि टोल लगाना कोई खुशी से नहीं लगता, ये इसका अच्छा हो या बुरा जन्मदाता मैं हूँ। पहला BOT मैंने मुंबई पुणे एक्सप्रेस हाईवे बनाया था, सरकार के पास पैसा नहीं है। अब जैसे मुंबई से पुणे आने के लिए 9 घंटे लगते थे, आप में से जो लोग मुंबई रहते होंगे उनको पुराने समय मालूम होगा कि वो घाट में गरिया ये करती थी, 9-9 घंटे लोग रुकते थे। अब वो रोड बनाने के लिए पैसे नहीं, उतना बजट नहीं था, तो मैंने बॉन्ड्स में पैसे खड़े करके ये किया। अब वो 9 घंटे का टाइम है 2 घंटे, 7 घंटे बच गए तो पेट्रोल डीजल भी उतना कम लगा, तो सेविंग है टाइम एंड फ्यूल का कॉस्ट का, उसके बदले में टोल है। अभी क्या कर रहा हूँ कि मैं ये सब रोड बना रहा हूँ, अब इसका मैं कर्जा बैंक से लोगों से पैसा ले रहा हूँ और वापस करना पड़ेगा। अच्छा ये मैंने टोल नहीं लगाएगी तो मैं बहुत से रोड नहीं बना पाऊँगा, तो मैं क्या करूँ जहाँ ट्रैफिक डेंसिटी ज़्यादा है, हम स्कूटर वाले से टोल नहीं लेते, ट्रैक्टर वाले से टोल नहीं लेते, ऑटो रिक्शा वाले से टोल लेंगे, हम ट्रक बसेस और कार से लेंगे। दूसरी बात, जितने हमारे टोल रोड है उससे 3 गुना ज़्यादा हमारे विदाउट टोल रोड है। ऐसे अभी जैसे मैं 3 लाख करोड़ के काम कर रहा हूँ नॉर्थ ईस्ट में, आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, नागालैंड, अब वहाँ कहाँ का टोल है, और कुछ जगह ऐसी कि जहाँ इकोनॉमिक वायबिलिटी नहीं। अभी जैसे कर्नाटक, आंध्र, महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु, या इकोनॉमिक ग्रोथ ज़्यादा है तो टोल ज़्यादा मिलता है, बिहार यूपी में उतना नहीं मिलता, तो वहाँ लॉस भी होता है। तो ये कॉम्पेंसेट करके जो दे सकता है उससे लेते हैं, और जो गरीब है उनके लिए विदाउट टोल भी रोड बना रहे हैं। तो ये मैं 5 लाख करोड़ के काम साल के इसलिए कर सकता हूँ, मेरा बजट 2 लाख करोड़ का ही है, 2,80,000, तो ये मैं इसलिए कर सकता हूँ कि मैं ये टोल के पैसे को मोनिटाइज करता हूँ और इससे करता हूँ। तो ये मैंने एक बार बहुत बार बोला कि ताज पैलेस में ये पूछते थे मुझे प्रश्न मीडिया केस में, तो मैंने बोला आप यहाँ क्यों कार्यक्रम करते हो, आप मुझे भी बुला देते, मैं आप कब चाय तो ठेले पर का आता वो भी पी लेता, आप सब लॉन पर बैठते और रामलीला मैदान पे कार्यक्रम होता है। तो तुमको अगर 5-स्टार होटल का हॉल चाहिए, देन यू वॉन्ट गुड सर्विसेस, यू हैव टू पे फॉर इट। तो ये टोल के इसमें कोई एक्सप्लॉयटेशन नहीं। सर कंसर्न यहाँ पे ये है कि जब छोटे स्ट्रेचेस में आपको ज़्यादा टोल देना पड़ता है, जैसे फॉर एग्जांपल मैं मेरठ जाता हूँ, मान लीजिए सेम डे वापस आता हूँ, तो मुझे करीब करीब 500 से 600 रुपये टोल देना पड़ता है, तो कंसर्न वहाँ पे आते हैं जब आप छोटे स्ट्रेचेस में पासेस दिए, अभी मंथली पासेस दिए है। और दूसरी बात एक कमी है कि 2 टोल के बीच में 60 किलोमीटर का डिस्टेंस है, और एक आदमी 20 किलोमीटर जाता है तो उसको 60 का टोल देना पड़ता है। लेकिन सर आपका जस्ट खत्म, अभी हमने किया है कि वो एंट्री रहेगी, आप जहाँ से एंट्री करोगे वहाँ कैमरा आपके नंबर प्लेट का फोटो निकालेगा, जहाँ से मार दो उतना ही, 20 तो 20 किलोमीटर, 18 तो 18 किलोमीटर, 22 तो 22 उतना ही होगा। हाँ,
जो आपने स्टेटमेंट दिया था पार्लियामेंट में कि 60 किलोमीटर में सिर्फ एक टोल गेट होगा, लेकिन आप इस पे जो NH2 था पुराना, दिल्ली टू आगरा दिक्कत है, क्या हुआ जो प्राइवेट टोल गेट है, टोल गेट्स है, यू आर करेक्ट, एक आपके स्टेटमेंट के बाद आपका सही है, वो क्या हुआ है कि हमने प्राइवेट को टोल दिए, हमने गवर्नमेंट के जो टोल है उसमें पर इसमें कुछ जगह पर दिक्कत ही हुई है, अभी नया ग्लोबल टेंडर निकाला है उसमें हम इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व करेंगे।